हाय दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो आज हम जा रहे हैं अपने खेत पर घूमने। हमारे घर पे वो जो है कि कबार कुछ कम पड़ गया तो हम थोड़ा सा ईख का जो पत्ता होता है उसे छुटा करके लाएंगे और दिखाएंगे आपके लिए। अपना खेत भी दिखाएंगे हम। तो, तो गाय सब हम जा रहे हैं ईख के अंदर और छुटाएंगे अपनी ईख से पत्ता। ठीक है, चलें। तो गाय से हम ईख में घुस चुके हैं अपनी। भाई ईख है बहुत बड़ी बड़ी। तो इधर से हम पत्ता छुटाएंगे अपनी ईख से। कल्ला दांत से ज़्यादा कल्ला काट ले चलते। तो गाइस विकास ये छुटा रहा है पत्ता, मैं इधर से छुटा रहा हूँ। अरे हमारा थोड़ा सा तो हो गया है और हम एक पूरा हो गया होगा। एक और करना है हमारे लिए, दो पूरा छुटाने हैं। इतने आएगा विकास बड़ो सो हुआ भाई। नहीं जीना नहीं जीना तेरे बिना नहीं जीना। ओए ओए कहाँ हो? ओ भाग, ओ आजा आजा, जल्दी भैया। हो गाइस, ओ भाई कुछ आ गया ईख में था, कुछ हुआ, कुछ हो ईख में। शौक चल गई का और का कुछ हो ईख में यार। भाई कुछ था ईख में भाई। दिल कर रहा धक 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 धक। ओए ओए तू लगा चलना है तू। अब बाहर चलना है हैं? भाई बहुत डर लग रहा है भाई, मेरे साथ बहुत डर लग रहा है। वो तू दिल ले कर रहा चल है धक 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 धक। तू ले चल तू। ये दिल कुछ दिल धक कुछ धक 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 करो यार। पत्ता रह के बेकार सांगे अब हैं भाई हमारे। ये पत्ता रह गए पल्लंग ईख में अंदर यार, वो कैसे आएंगे अब। कुछ था दोस्तों। आजा आजा, चिप्पा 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 चिप्पाइए। गाइस ईख में कुछ था और हम जा रहे हैं। ओए देख के समर के। गाइस देखने यार डर लग रहा है बहुत दोस्तों, बहुत डर लग रहा है मेरे लिए। और चॉपर घुमा के दिखा रहा हूँ कैमरा के लिए। हर तरफ एक ही ईख है, उधर देखो वो खड़ी है ईख, और ये देखो चारों तरफ ईख है। सिर्फ यही वाला खेत है जो है एक। ओह अरे यार ईख में हो रहा खड़बड़ा इस वाली में। खोड़ा खोड़ा है ये ईख में जामा। दोस्तों ईख में देखते हैं, इस वाली में दिखाता हूँ कहाँ। चुपरी चुप चुपरी नीचे बैठ देखते हैं। दोस्तों देख तो कुछ रहा नहीं है, लेकिन डर बहुत लग रहा है। और अभी कुल इतने ही पत्ते हुए हैं हमारे। ये देख लो, ये थोड़े से ये पड़े हैं और ये थोड़े से, बस इतना ही हुआ है हमसे पत्ता।
कुछ तो है भाई, भाई कुछ तो है। कुछ तो है भाई। पलंग चलन देखन हैं, वो तो देखन चले भाई। बाहर हम देखने जा रहे हैं, बाहर एक से बाहर जा रहे हैं हम। भाई हम आ चुके हैं एक से बाहर। डर बहुत लग रहा है भाई, कुछ तो था इसलिए देखो ये अभी चौ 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 कर रही हैं, देख सकते हैं। हैं? अरे तू तो कहती है मैडम गांव के लौंडे गवार होते हैं, और तू तो कहती है मैडम गांव के लौंडे गवार होते हैं। अरे एक बार प्यार कर कर देखो गांव वालों से, वो प्यार की खातिर वो जान भी दे देते हैं। वो पूरब से उठी काली घटा, अरे मैडम पूरब से उठी काली घटा, उम्मीद है पानी बरसेगा। और जो ना मिले एक बार अपने आशिक से, तो वो कसम से जिंदगी भर तरसेगा। पूरब से निकली पहली पूरब पूरब से निकली सूरज की पहली किरण, उम्मीद है घाम पड़ेगी। और जो तू ना मिली अपने आशिक से ना, तो तू कसम से तरसेगी। पूरब से निकली सूरज की पहली किरण, उम्मीद है घाम पड़ेगी। और जो तू अपने ना मिली अपने आशिक से ना, तो जिंदगी भर तड़पेगी। तो गाइस आपने देखा पिछली वीडियो की पिछली क्लिप में जब हम पत्ता जुटा रहे थे, तो बहुत भयंकर आवाज़ आ रही उस समय। भाई वाकई मुझे बहुत डर लग रहा था। फिर हमने थोड़ा सा ही पत्ता जुटाया, फिर हम वो पत्ता लेके घर चले गए थे। और अब मैं जा रहा हूँ सोनारे। दर्जी की दुकान पे मेरे कपड़े थे, सर उनको दिए थे मैंने, हो गए करीब तो 2 महीना हो गए होंगे। तो मैं उसे लेके आऊँगा। तो अब ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं, मिलेंगे कल अगली वीडियो में। वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें। भाई वीडियो देखने के बाद आप लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि यार भाई बहुत मुसीबत होती है वीडियो बनाने में, तब जाकर के एक वीडियो बन पाती है। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।